तो भाई साहब काफी देर से हम बैठे हुए कबूतर के इंतजार में है, तो कबूतर पकड़ने की कर रहे हैं। कबूतर ऊपर छतरी बैठा हुआ काफी ऊपर है, तो इसके इंतजार में हम बैठे हुए काफी देर हो गई है। और बाकी ये जंगली कबूतर छत पे आए थे, ये फड्डा कर रहे थे, तो पहले तीन से भी दो हो गए। तो कोशिश कर रहे हैं इस कबूतर को पकड़ने की, बैठा हुआ ऊपर, ये अगर तेज पे आ जाए एक दफ़ा ना तो इसको पकड़ लेंगे। ये ऊपर से बैठा हुआ बस, ये नीचे नहीं आ रहा। वो चील आ गई है, चील से भी नहीं डर के उड़ रहा है। भाई सीन कुछ ऐसा है कि हम मेहनत तो कर लेंगे, लेकिन हमारे को डर एक चीज़ का आ रहा, वो पता क्या? वो ये है कि हम इसको बैठे हुए ना इंतज़ार करते रहेंगे कि अब उतरे तो हम इसको हाथ में पकड़ लें। अगर ये हाथ में नहीं आता है ना और सारा टाइम ख़राब हो जाता हमारा, तो हमें आ जाएगा भाई साहब गुस्सा, ठीक है? टाइम ख़राब होने के बाद मेहनत का फल नहीं मिलेगा हमारे एक तरीके से। तो भाई देखते हैं, अल्लाह मालिक है, अगर हाथ में आना होगा तो आ जाएगा, नसीब में होगा तो आ जाएगा, नहीं होगा तो नहीं आएगा। बाकी के ये कबूतर है, ये सारे हमने पिंजरे के अंदर रखे हुए, ये यूँ बंद करे हुए क्योंकि इनके है पर, और ये हिले हुए नहीं है छत के। ये हमारे को डर है इनको खोले हैं कहीं इसके चक्कर में ये नहीं भाग गया। कबूतर देखो वो सामने माशाल्लाह से माती है, कंडों के बैठी है, और एक ये भी माती है, यहाँ से ये अंडों पर उड़ के चली गई। तो भाई इसको इंतज़ार नहीं होके दे रहा है, ये बोल रहा मैं डंडी से उड़ा रहा हूँ, ये हाथ में डंडा लेके खड़ा हो गया, अब ये उड़ाने जा रहा है उसको। देखो ये डंडी से उड़ता है नहीं उड़ता, उड़ाओ भाई साहब, डंडी से भी नहीं उड़ रहा है। तो ये कबूतर उड़ाने के लिए ऊपर चढ़ चुका है, उड़ा दे, उड़ा रहा था भाई। अबे नहीं उड़ा दे तू, वो तेरे को उड़ाने की पड़ी हुई है, मैं तो बोल रहा हूँ आने दे इसको, आ जाएगा। तो देख उड़ गया दोबारा, तो दिख ही नहीं रहा है पत्नी। भाई हमने कुंडली में पानी भी रख लिया था कबूतर पकड़ने के चक्कर में, इस बेचारे को हमने अकेला भी बांध दिया था, सही है? पत्नी क्या क्या करा है इसके चक्कर में, दाना ही दाना डाल दिया हमने, जगह जगह दाना पड़ा हुआ, लेकिन वो हाथ नहीं आया, भाई साहब ने उड़ा दिया। भाई को अच्छा नहीं लग रहा था बैठे हुए, तो कैसा लग रहा है आपने उड़ा दिया उसको? भाई तंग कर रहा था, छोड़ गया वो, अच्छा।